फ्रेंड्स, मदर्स कुकिंग हब में आपका स्वागत है। जैसे कि सर्दियाँ शुरू हो चुकी है और सर्दी में खांसी जुकाम हमेशा ही बना रहता है और हर बार तो दवाइयाँ नहीं खा सकते। आज मैं आपके लिए रसम बनाने जा रही हूँ जिसको पीने से सर्दी जुकाम खांसी ये तुरंत ठीक हो जाएगा और जिसकी छाती में बलगम है वो भी कट के निकल जाएगा। जैसे गले में खरखर हो रहा है वो भी ठीक हो जाएगा और जुकाम में बहुत फ़र्क पड़ता है। जो नाक बहती है, रनिंग नोज़ है, जुकाम है, उसमें बहुत आराम मिलता है। तो सर्दियों के लिए एक ये बहुत ही अच्छी ड्रिंक है। अगर आप इसे चावल के साथ खाओगे तो और भी मज़ा आ जाएगा। और अगर आप चाय की जगह 1 कप इसको पिएंगे तो आपका जो भी खांसी जुकाम है ये बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। तो उसी के लिए मैं आज आपको रसम बनाना सिखा रही हूँ। मैंने एक बर्तन ले लिया है। अब ये मैंने 1 मुट्ठी के आसपास इमली ले लिया है। अब इसको इसमें डाल देंगे और पानी डाल के इसको 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब इसको रखते हैं साइड में जिससे कि अच्छे से भीग जाए। अब रसम में डालने के लिए एक मसाला रेडी करते हैं। मैंने एक मिक्सी का जार लिया है। अब हम इसमें 3 चम्मच काली मिर्च के दाने ऐड करेंगे। 1 2 और ये 3। अब हम इसमें 3 चम्मच जीरा ऐड करेंगे। 1 2 और ये 3 चम्मच काली मिर्च तो 3 चम्मच ही जीरा डालेंगे। ये मैंने 15 से 20 लहसुन लिया है जिसको मैंने छीला नहीं है, इसको ऐसे ही इसमें डाल देंगे। और ये मैंने 5 हरी मिर्च लिया है। आप चाहो तो हरी मिर्च की क्वांटिटी भी बढ़ा सकते हैं। मेरे घर में छोटे बच्चे हैं इसलिए मैंने थोड़ा कम डाला है। तो ये 5 हरी मिर्च है, इसको भी डाल देंगे। ये हरा धनिया है, इसको भी इसी में डाल देंगे। अब इसको हमें दरदरा सा पीसना है। मैंने इसमें बिना पानी डाले इसको दरदरा सा पीस लिया है। अब हम इसको अलग निकाल देंगे। मैंने मसाले को अलग निकाल लिया है पर मैंने मिक्सी का जार धोया नहीं है। इसी में ही हमें ये टमाटर पीसने। ये मैंने 4 मीडियम साइज के टमाटर लिया है जिसको मैंने बड़ा बड़ा रफली काट लिया है। इसको इसमें डाल के हमें बिल्कुल पेस्ट नहीं बनाना है, जस्ट 1-2 बार चला के बंद कर देना है। दरदरा सा पीसना है इसको। मैंने टमाटर को भी इस तरह से दरदरा सा पीस लिया है। 2 से 3 बार चला चला के बंद किया था। अब इसको रखते हैं साइड में। अब जैसे हमने ये इमली को इस तरह से भिगो के रख दिया था तो हमें हाथों से इसको हल्के से इस तरह से दबा के इसका सारा पल्प निकालना है और जो इसका ये बच जाता है इसको हम अलग कर देंगे। तो इसको हम अच्छी तरीके से निचोड़ लेते हैं। मैंने इमली को अच्छे से निचोड़ लिया है। जो उसका बचा हुआ गूदा था वो मैंने अलग निकाल दिया है। अब हम इसमें 2 कप पानी और ऐड कर देंगे और ये जो मसाला हमने पीस के रखा था ये सारा इसके अंदर डाल देंगे। और जो ये टमाटर भी हम लोगों ने पीस के रखा था वो भी इसी के अंदर डाल देंगे।
ये सारा टमाटर मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी ऐड कर देंगे। अब इसमें नमक अपने स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा। अब चम्मच से इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। मैंने गैस ऑन कर लिया है, गैस पे एक तड़का पैन रख दिया है। अब हम इसमें 2 चम्मच के आसपास तेल डालेंगे। तेल को अच्छे से गरम होने देंगे। तेल अच्छे से गरम हो चुका है। अब हम इसमें 1 चम्मच ये जो काली वाली राई होती है वो डाल देंगे और इसको अच्छे से तड़कने देंगे, मतलब अच्छे से पट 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 करने देंगे। ये अच्छे से तड़क चुका है। अब तड़का हम इसको इसके अंदर डाल देंगे। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करके गैस के ऊपर रख देंगे। ये मैंने गैस के ऊपर रख दिया है इसको। अब इसमें हम एक बॉयल आने देंगे। इसको ढकना नहीं है, इसको हम ऐसे ही छोड़ देंगे मीडियम हाई फ्लेम पर। जैसे ही बॉयल होने लगेगा इसकी इतनी अच्छी खुशबू आएगी। अब इसको हम ऐसे ही छोड़ देते हैं बॉयल आने के लिए। अब आप देख सकते हैं इसमें अच्छे से बॉयल आ चुका है और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। जब आपको खांसी जुकाम और चेस्ट में जकड़न हो तो आप इसको ज़रूर बना के पीजिएगा। सब दिमाग, नाक, गला, चेस्ट की जो बलगम में अकड़न है वो सब अच्छे से खुल जाएगा। अब इसको गरम गरम कप में डाल के पी लीजिएगा, आपको बहुत आराम मिलेगा। फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में बताइएगा ज़रूर, और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन है उसको क्लिक ज़रूर कीजिए ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। जब इस तरह का बॉयल आ जाए तो आप गैस को ऑफ कर दीजिएगा।